एक हाई क्वालिटी कंटेंट बनाने के लिए ऑफ कोर्स एलिमेंट्स और इफेक्ट्स की जरूरत होती है। तो ये कुछ फ्री वेबसाइट्स हैं जो कि कंटेंट क्रिएशन में आपकी हेल्प करेंगी। पहली वेबसाइट का नाम है फ्लैट आइकन। फ्लैट आइकन में आपको हर तरह के एनिमेटेड आइकन्स और इमोजीज इजीली मिल जाएंगे। दूसरी जो वेबसाइट है वो है अनस्प्लैश। अनस्प्लैश पर आपको हर तरह की हाई क्वालिटी इमेजेस मिल जाएंगी जो आप एज अ बी-रोल या शॉर्ट कंटेंट में यूज कर सकते हैं। और तीसरी वेबसाइट है पिक्साबे विच यूज फॉर साउंड इफेक्ट्स एंड स्टॉक फुटेजेस। और जो लास्ट वेबसाइट है उसका नाम है मैट एस्पेक्ट। इस वेबसाइट में आपको हर किस्म की ट्रांजिशंस, बंडल्स, साउंड इफेक्ट्स, टेक्स्ट इफेक्ट और एनी सॉफ्टवेयर लाइक प्रीमियर प्रो, आफ्टर इफेक्ट, फिल्मोरा, डाविंची रिजॉल्व फ्रीली मिल जाएंगे।